मोदी जी, गवर्नर श्री राव, चीफ मिनिस्टर फडणवीस, डिस्टिंग्विश्ड डेलीगेट्स, माय पार्टनर्स एंड माय फ्रेंड्स, एंड ऑफ कोर्स टू ऑल आवर व्यूअर्स हु आर वाचिंग दिस लाइव ऑन रिपब्लिक एंड ऑन ऑल आवर डिजिटल प्लेटफॉर्म्स, वेलकम टू द रिपब्लिक समिट. अ वेरी वार्म वेलकम फर्स्ट ऑफ ऑल फ्रॉम ऑल ऑफ अस हियर एट रिपब्लिक टीवी. Pradhan Mantri ji, may I say that on behalf of everyone in the house today, and of course on behalf of myself, Mr. Modi, that I am, and everyone in the house today, is very proud to have you among us this morning. Thank you. To be able to host you at the First Republic Summit is a great honor. And let me tell you, Mr. Prime Minister, that the nation wants to know how you manage your jam-packed schedule, and the very fact that you've flown in today to be with us in Mumbai to address us and to inspire us is something that we most sincerely and deeply once again thank you for. Big thank you to the Prime Minister. The theme for the next 2 days is Surging India. Surging India. It is a theme that all of us at Republic TV really and deeply believe in from the core of our hearts. We believe that India is surging. We believe that we as a nation will overcome every obstacle. We believe that we as a people will triumph over every single struggle that we are going through as a nation today. And that we will put aside strongly and with great conviction, we will put nation first, pride in the nation above every single divide, and surpass all the cynics to claim our rightful place in the global order. And on this, really, this sentiment rests the spirit of this beautiful conclave we'll have over the next 2 days, this summit. Surging India. And this morning, Mr. Prime Minister, we really look forward, everyone is really looking forward to hearing your vision today. We can't wait, and I know that I think I should be quiet now because everyone wants to hear you, not me. But I want to say one small thing before I wrap up today. At a personal note, for this very exciting institution of this partnership of journalists, professionals, and content creators called Republic TV that I have been fortunate and I have been blessed with to be able to set up. And today before this audience, this endorsement of faith and love that you have given by just being here today, I just want to share something with you. In December 2016, just a few months back, 10 professionals got together in a 1,500 square feet co-sharing workspace behind a mill in Lower Parel. And then on 6th May 2017, the intense hard work, the belief, and the relentless struggle of 350 top quality media professionals saw the successful launch of Republic TV. In a few weeks now, we will take the next big step of expanding into a full-scale television come digital national media network with the launch of our Hindi news channel, Republic Bharat. And we believe that the love that I have received personally, that all of us have received from our millions of viewers, our belief in news, one, and our simple philosophy in the newsroom, nation first, no compromise, will help us in this next phase of our beautiful journey. Pradhan Mantri ji, it is now my proud privilege, personal honor, to invite you on all our behalf to address us all, this august house, and all our viewers on the theme of Surging India. Thank you very much. Thank you.
5, 4, 3, 2, 1. No target is out of reach now. Now is the time to surge. No record is out of sight now. Now is the time to surge. The world is there to conquer now. Now is the time to surge. For every sacrifice made so many times now, now is the time to surge. From the borders to our hearts now, now is the time to surge. Because a billion patriots ask now, now is the time to surge. The restless are too charged up now, now is the time to surge. For change won't wait forever now, now is the time to surge. Because this age is ours now, ours is the time to surge. सबसे पहले मैं यहाँ मुंबई के अस्पताल में हुए हादसे पर अपना दुख व्यक्त करता हूँ। मेरी मुख्यमंत्री जी से इस बारे में बात हुई है। राज्य सरकार पीड़ित परिवारों की हर संभव मदद कर रही है। इस हादसे में जिन परिवारों ने अपनों को खोया है उनके प्रति मेरी पूरी संवेदना है। साथियों, पत्रकार द्वारा प्रेरित, पत्रकार द्वारा संचालित, शुद्ध पत्रकारिता के प्रति प्रतिबद्ध रिपब्लिक टीवी एक सशक्त प्रयोग है। बहुत कम समय में आपके चैनल ने अपनी पहचान बनाई है। आप सभी देश के जन जन तक सही सूचनाएं पहुंचाने में अहम भूमिका निभा रहे हैं। मैं रिपब्लिक टीवी के पूरे मैनेजमेंट को, यहां काम करने वाले प्रत्येक जर्नलिस्ट को, देश के अलग अलग हिस्सों में कार्य कर रहे हैं रिपोर्टर्स, स्ट्रिंगर्स, उन सबको भी बधाई देता। देश की दशा और दिशा पर विचार करने के लिए इस प्रकार के आयोजन कर आप नए आइडियाज, नए सॉल्यूशंस के लिए भी लोगों को प्रेरित कर रहे हैं और इसके लिए भी आप सभी को बहुत बहुत बधाई। साथियों, आजादी के पहले, आजादी के दीवाने ही पत्रकारिता करते थे। पत्र पत्रिकाएं आजादी का बिगुल बजाती थी। आजाद भारत में सुखी समृद्ध देश के लिए सकारात्मक खबरों की भी बहुत जरूरत है। देशवासियों में कुछ करने की इच्छा जगे, देश को आगे बढ़ाने की इच्छा जगे, ये बहुत आवश्यक है। जैसी स्वराज के आंदोलन की स्पिरिट थी, वैसी ही सुराज्य के आंदोलन की ऊर्जा होनी चाहिए। भारत विश्व में एक ताकत के रूप में उभरे, इसके लिए कई क्षेत्रों में हमें वैश्विक ऊंचाई को प्राप्त करना होता है। चाहे साइंस हो, टेक्नोलॉजी हो, इनोवेशन हो, स्पोर्ट्स हो, उसी प्रकार
दुनिया में भारत की आवाज बुलंद करने के लिए हमारा मीडिया भी वैश्विक पहुंच बनाए, वैश्विक पहचान बनाए, ये समय की मांग है। आज भारत के मीडिया वर्ल्ड को इस चुनौती को स्वीकार करना चाहिए। साथियों, सर्जिंग इंडिया, ये दो शब्द 130 करोड़ भारतीयों की भावनाओं का प्रगतिकरण है। ये वो फीलिंग्स हैं, वो वाइब्रेशंस हैं जो आज पूरी दुनिया अनुभव कर रही है। समाज जीवन के हर पहलू में वो वैश्विक मंच पर अपनी सही जगह की तरह तेजी से आगे बढ़ रहा है। भारत की अर्थव्यवस्था हो, भारत की प्रतिभा हो, भारत की सामाजिक व्यवस्था हो, भारत के सांस्कृतिक मूल्य हो, या फिर भारत की सामरिक ताकत, हर स्तर पर भारत की पहचान और मजबूत हो रही है। साथियों, आज मैं मीडिया के मंच पर हूं। सवाल आपको बहुत प्रिय होते हैं और इसलिए मैं भी कुछ सवालों के साथ अपनी बात की शुरुआत करूंगा। कहते हैं जैसा संग वैसा रंग, कुछ पल आपके साथ का संग है तो मुझे भी आदत लगती है। जैसे आपके सवालों में बहुत कुछ छिपा होता है, वैसे ही मेरे सवालों में भी आपको सर्जिंग इंडिया के बहुत से उत्तर अपने आप मिल जाएंगे। साथियों, क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि भारत इतनी जल्दी $5 ट्रिलियन इकोनॉमी के क्लब में शामिल होने की तरफ अपना कदम बढ़ा देगा? क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रैंकिंग में 142 से 77 पर आ जाएगा, भारत टॉप 50 में आने की ओर तेज गति से कदम रख रहा है? क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि भारत में ऐसी ट्रेन में चलने वाले लोगों से ज्यादा, एयर कंडीशन ट्रेन में चलने वाले से लोग ज्यादा लोग हवाई सफर करने लगेंगे, हवाई जहाज में बैठे होंगे? क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि रिक्शा चलाने वाला भी, सब्जी वाला भी और चाय वाला भी भीम ऐप का इस्तेमाल करने लगेगा, अपनी जेब में रुपए डेबिट कार्ड रखकर अपना आत्मविश्वास बढ़ाएगा? क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि भारत, इसका एविएशन सेक्टर इतना तेज आगे बढ़ेगा कि कंपनियों को 1000 नए हवाई जहाज का ऑर्डर देना पड़ेगा? और आपको जानकर के हैरानी होगी, हमारे देश में आजादी से अब तक कुल 450 हवाई जहाज ऑपरेशनल है, प्राइवेट हो, पब्लिक हो, सरकारी हो, कुछ भी हो। एक साल में 1000 नए हवाई जहाज का ऑर्डर, ये बताता है। क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि भारत में नेशनल वाटरवेज एक सच्चाई बन जाएगा, कोलकाता से एक जहाज गंगा नदी पर चलेगा और बनारस तक सामान ले आएगा? क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि हम भारत में ही बनी बिना इंजन वाली एसी ट्रेन का परीक्षण कर रहे होंगे जो 180 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार पर दौड़ेगी?
क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि भारत एक बार में 100 सैटेलाइट छोड़ने का रिकॉर्ड बनाएगा और इतना ही नहीं गगनयान के लक्ष्य पर भी आज वो आगे बढ़ रहा है। क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि स्टार्टअप की दुनिया से लेकर स्पोर्ट्स की दुनिया में भारत की प्रतिष्ठा इतनी ज्यादा बढ़ जाएगी? साथियों, चार साल पहले ये भी किसी ने नहीं सोचा था कि एक दिन हेलीकॉप्टर घोटाले का इतना बड़ा राजदार क्रिश्चियन मिशेल भारत में होगा, सारी कड़ियां जोड़ रहा होगा। चार साल पहले ये भी किसी ने नहीं सोचा था कि 1984 के सिख नवसंहार के दोषी कांग्रेस नेताओं को सजा मिलने लगेगी, लोगों को इंसाफ मिलने लगेगा। आखिर ये परिवर्तन क्यों आया? देश वही है, लोग वही हैं, ब्यूरोक्रेसी वही है, हमारे साधन वही हैं, संसाधन भी वही है, फिर इस परिवर्तन की वजह क्या है? साथियों, हमारे यहां एक साइकोलॉजी रही है कि जब सरकार के खिलाफ आरोप लगाते हुए कोई अदालत में जाता है तो माना जाता है कि सरकार गलत होगी और आरोप लगाने वाला सही होगा। ये आमतौर पर हमारी मान्यता है। घोटाले हों, भ्रष्टाचार के आरोप हों, ये एक मानसिकता हमारे मन में घर कर गई है क्योंकि हमने वही देखा है पहले। लेकिन ये भी पहली बार हुआ है जब कुछ सरकार पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हुए देश की सबसे बड़ी अदालत गए और अदालत ने उन्हें दो टूक जवाब मिला कि जो काम हुआ है वो पूरी पारदर्शिता से हुआ है, ईमानदारी से हुआ है। हमारे देश में ऐसा भी होगा? चार साल पहले ये भी किसी ने नहीं सोचा था। भाइयों और बहनों, मैं अक्सर देखता हूं कि आप लोग ब्रॉडकास्ट के दौरान पहले और अब की टू विंडो यानी दो स्थितियों का फर्क बहुत दिलचस्पी से दिखाते हैं। मेरे पास भी पहले और अब की बहुत दिलचस्प तस्वीर है जो सर्जिंग इंडिया को और प्रभावी बनाती है। साथियों, आज देश के सामने 2014 से पहले की एक तस्वीर है जब स्वच्छता का दायरा 40% से भी कम था। अब 2018 के अंत में वही दायरा बढ़कर के 97% पहुंच चुका है। आज देश के सामने 2014 के पहले की तस्वीर है जब देश के 50% लोगों के पास बैंक खाते नहीं थे। अब 2018 के अंत में देश के हर परिवार बैंकिंग सिस्टम से जुड़ चुका है। आज देश के सामने 2014 के पहले की एक और तस्वीर है जहां टैक्स देने वालों की संख्या 3,80,00,000 थी। अब इस साल ये संख्या बढ़कर लगभग 7,00,00,000 हो चुकी है। आज देश के सामने 2014 के पहले की एक तस्वीर है जहां सिर्फ
65 लाख उद्यमी टैक्स देने के लिए रजिस्टर्ड थे, 65 लाख। अब आज स्थिति ये भी है कि सिर्फ 1.5 साल में 55 लाख नए उद्यमी रजिस्ट्रेशन के लिए आगे आए हैं। आज देश के सामने 2014 के पहले की एक तस्वीर है जहां मोबाइल बनाने वाली सिर्फ 2 कंपनियां थी। आज उन्हीं मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग कंपनियों की संख्या बढ़कर 120 के पार हो गई है। 200 120, साथियों, पहले और अब का ये बदलाव सर्जिंग इंडिया की बहुत मजबूत तस्वीर को सामने रखता है। ये सब इसलिए हो रहा है कि आज देश में पॉलिसी ड्रिवन गवर्नेंस और प्रिडिक्टेबल ट्रांसपेरेंट पॉलिसीज को आधार बनाकर हमारी सरकार आगे बढ़ रही है। इसी का नतीजा है कि आज भारत में 2 गुनी रफ्तार से हाईवे बन रहे हैं, 2 गुनी रफ्तार से रेल लाइनों का दोहरीकरण हो रहा है, बिजलीकरण हो रहा है, 100 से ज्यादा नए एयरपोर्ट और हेलीपोर्ट पर काम हो रहा है, 30-40 साल से अटकी हुई योजनाओं को पूरा किया जा रहा है। आज आप भारत में कहीं पर जाएं, एक साइन बोर्ड जरूर देखने को मिलेगा, वर्क इन प्रोग्रेस। साथियों, ये साइन बोर्ड सही मायने में दिखाता है कि इंडिया इन प्रोग्रेस। सिर्फ सड़कें, फ्लाईओवर, मेट्रो नहीं, ये नया भारत बनाने का काम हो रहा है। मैं आज उस शहर में हूं जिसके लिए कहते हैं द सिटी दैट नेवर स्टॉप्स। मैं यहां खड़ा होकर आपको ये कहना चाहता हूं कि टुडे इंडिया इज अ कंट्री दैट नेवर स्टॉप्स। न रुकेंगे, न धीमा पड़ेंगे, न थमेंगे, ये इंडिया ने ठान लिया है। साथियों, यहां मुंबई में भी 22 किलोमीटर लंबे मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक का निर्माण, मुंबई अहमदाबाद बुलेट ट्रेन का काम, डबल लाइन सब अर्बन कॉरिडोर का काम, सैकड़ों किलोमीटर के मेट्रो कॉरिडोर का काम, सब 2014 में केंद्र में भाजपा सरकार बनने के बाद ही शुरू हुआ है। मुझे बताया गया है कि अंधेरी विरार के व्यस्त सेक्शन के में नई ट्रेनें भी दी जा रही हैं, जिससे इस रेल लाइन की क्षमता 33% तक बढ़ जाएगी। साथियों, देश की ये आवश्यकताएं पहले भी थी, मुंबई की आवश्यकताएं, ये जरूरतें पहले भी तो थी, कई दशकों से थी, लेकिन काम अब हो रहा है। सोचिए क्यों, इसका भी जवाब मैं आपको देना चाहता हूं और कोशिश करूंगा कि आप टीवी वालों के तौर तरीकों से ही उसे उस जवाब को दूं। जरा मैं जब कभी समय मिलता है तो अर्नब को देखता हूं और देखने से ज्यादा सुनता हूं। कि कैसे वो बहुत सारे गेस्ट को लेकर बैठ जाते हैं और सवाल जवाब करते हैं। 2 विंडो और मल्टीपल विंडो का पूरा तामझाम होता है।
साथियों, ऐसी एक मल्टीपल विंडो हर महीने दिल्ली में प्रधानमंत्री कार्यालय में भी बनती है। ये बैठक होती है प्रगति की और इसमें लेखा जोखा लिया जाता है दशकों से अटके हुए प्रोजेक्ट का। पिछले 4 साल में खोज खोज कर मैंने वो प्रोजेक्ट निकाले हैं जो जाने कब से फाइलों में दबे हुए थे। मैं आपको जानकारी देना चाहता हूं कि अब तक 12 लाख करोड़ रुपयों के से भी ज्यादा पुराने प्रोजेक्ट की समीक्षा इस बैठक में की जा चुकी है। एक एक प्रोजेक्ट की क्या अहमियत होती है, कैसे मेहनत होती है, ये भी मैं आपको मुंबई का ही एक उदाहरण लेकर के बताना चाहता हूं। साथियों, मुझे याद है करीब 3 साल पहले प्रगति की मीटिंग में नवी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट का विषय आया था तो मैं हैरान रह गया था। मुंबई में दूसरे एयरपोर्ट को लेकर नवंबर 1997 में पहली बार कमेटी बनी थी। तब से लेकर करीब करीब 20 साल तक सिर्फ फाइलें ही इधर उधर दौड़ती रही, मैं कहूंगा उड़ती रही। इस बीच कितनी सरकारें आई, कितनी चली गई, फाइलें उड़ती रही, जहाज कभी नहीं उड़ा। लेकिन नवी मुंबई एयरपोर्ट की फाइल आगे नहीं बढ़ पाई। प्रगति की बैठक में मल्टीपल विंडो बनाकर सारे अफसरों सारे विभागों को एक साथ आमने सामने लाकर हमारी सरकार ने इस प्रोजेक्ट के सामने आ रहे सारे रोड़े दूर किए। अब नवी मुंबई एयरपोर्ट पर तेजी से काम चल रहा है। सोचिए, यह सिर्फ एक प्रोजेक्ट की कहानी है। और मैं फिर बता दूं, ऐसे ही 12 लाख करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट्स को हम तेज गति से आगे बढ़ा चुके हैं। सर्जिंग इंडिया के पीछे जो कार्य संस्कृति में बदलाव आया है, ये उसका जीता जागता उदाहरण है। साथियों, कुछ साल पहले एक मंच पर मैंने 2 मित्रों की कहानी सुनाई थी। एक बार ये 2 दोस्त जंगल में टहलने के लिए चले गए, लेकिन बड़ा घना जंगल था, भयानक पशु थे, तो अपने साथ सुरक्षा का भी सामान रखे हुए थे, बढ़िया क्वालिटी की पिस्तौल बंदूक के साथ थी। और फिर उनको कुछ नजर नहीं आ रहा, तो कहीं रुक करके गाड़ी से उतर करके सोचा कि चलो थोड़ा टहल लें, तो टहलने के लिए निकल पड़े। और जब टहलने के लिए निकल पड़े तो अचानक एक शेर आ गया। अब सामान तो गाड़ी में पड़ा था, बंदूक तो गाड़ी में पड़ी थी, वहीं छोड़ आए तो, और ये टहल रहे थे, शेर आ गया। लेकिन अब इस परिस्थिति का मुकाबला कैसे करे, भागे तो भागे, जाए कहाँ। तो उसमें से एक जो था उसने अपनी जेब से रिवॉल्वर का लाइसेंस निकाला और शेर को दिखाया, देख मेरे पास है। साथियों, हमारे देश में यही होता रहा है। साथियों, यही हमारी पहले की सरकार की अप्रोच थी, कुछ भी हो एक्ट दे दो, एक्शन का कोई ठिकाना नहीं होता था। जब मैंने ये कहानी सुनाई तब तो मैं प्रधानमंत्री भी नहीं था, तब मैंने कहा था कि हमें एक्ट से भी आगे बढ़कर मजबूती के साथ एक्शन लेने की जरूरत है। सरकार में आने के बाद यह हमने कैसे साकार किया, मैं आपको बताता हूं। साथियों, पिछली सरकार फूड सिक्योरिटी एक्ट लेकर के आई और बहुत गाजे बजाए बताए, और उनकी जो इकोसिस्टम है, उनके गीत गाने वाले लोग हैं, बहुत ही चिल्ला चिल्ला कर गाते रहते थे, बहुत हल्ला किया गया, बहुत तालियां बटोरी गई। लेकिन हम जब 2014 में सत्ता में आए तब तक
सिर्फ 11 राज्यों ने ही इसका लाभ लिया था। सोचिए, इतनी तालियां बटोरने के बाद भी भारत की बहुत बड़ी जनसंख्या इसका लाभ नहीं ले पा रही थी। हमने आने के बाद सुनिश्चित किया कि सारे 36 राज्यों और यूनियन टेरिटरीज के लोगों को इसका लाभ पहुंचना चाहिए, लास्ट माइल डिलीवरी होनी चाहिए। इसी तरह 2013-14 में चल रही थी कि हम गैस के 10 सिलेंडर देंगे या 12 सिलेंडर देंगे, और इसके नाम पर चुनाव भी लड़े जा रहे थे। लेकिन 2014 तक भारत के सिर्फ 55% घरों में ही गैस का कनेक्शन था। आप सोचिए, 10 सिलेंडर 12 सिलेंडर के नाम पर चुनाव लड़े गए और देश की आधी जनता के पास तो गैस का कनेक्शन ही नहीं था। साथियों, हमारी सरकार समस्याओं के स्थायी समाधान के लिए काम कर रही है। देश के सामने जो चुनौतियां हैं उनकी परमानेंट सॉल्यूशंस की ओर बढ़ रही है। हम ऐसी व्यवस्थाओं को तोड़ रहे हैं, खत्म कर रहे हैं, जिन्होंने दशकों से देश के विकास को रोक रखा था। मैं आपको इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड यानी आईबीसी का उदाहरण देना चाहता हूं। साथियों, हमारे देश में कर्ज को लेकर एक अजीब सी परंपरा थी कि कोई गरीब या निम्न मध्यम वर्ग का व्यक्ति 1 लाख का कर्ज बैंक ले और उसे लौटा न पाए तो उसका बचना मुश्किल हो जाता था। लेकिन इसके अलावा एक और तस्वीर से भी आप भली भांति परिचित रहे हैं। देश में हजारों ऐसी बड़ी बड़ी कंपनियां थी जो बैंक से 5-10 लाख नहीं, 5-10 करोड़ नहीं, बल्कि 500,000 करोड़ रुपए का कर्ज लेती थी। लेकिन अलग अलग वजह से जब ये कंपनियां बीमार पड़ती थी, घाटे में चली जाती थी, बैंकों का पैसा नहीं लौटा पाती थी, तो इन कंपनियों को और इन कंपनियों के मालिकों को कुछ नहीं होता था। साथियों, आजादी के बाद से 70 साल से देश में यही व्यवस्था चली आ रही थी। जानते हैं ऐसा क्यों था? ऐसा इसलिए था क्योंकि इन कंपनियों को एक खास तरह का सुरक्षा कवच मिला हुआ था, एक ऐसा सुरक्षा कवच जिसमें कुछ खास लोगों, कुछ खास परिवार के निर्देश चलते थे। ऐसा सुरक्षा कवच था जो बैंकों को कार्यवाही से रोकता था, जो कंपनियों को भी प्रोत्साहित करता था कि क्यों लौटाओ बैंकों का पैसा, कौन आपसे पैसे मांगने आ रहा है। भाइयों और बहनों, मुझे पता कि कितनी दिक्कतें आई, किस तरह के दबाव का सामना करना पड़ा, लेकिन 2016 में इनसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड बनाकर मैंने इस सुरक्षा चक्र को तोड़ दिया है। आज मैं गर्व से कह सकता हूं कि बैंकों से कर्ज लेकर बैठ जाने वाले बीमार कंपनी के बहाने देश का हजारों करोड़ों रुपया लेकर बैठे ऐसे लोग, ऐसी कंपनियां खुद अपना पैसा लौटाने के लिए आगे आ रही है। भाइयों और बहनों, सिर्फ 2 साल में अब तक 1.25 लाख करोड़ रुपये खुद चलकर ऐसी कंपनियों ने बैंकों को और अपने देनदारों को लौटाया है। इसमें से बहुत सारी राशि छोटे सप्लायर्स की थी, छोटे उद्यमों की थी, एमएसएमई सेक्टर की थी। जिन कंपनियों पर इस कानून का डंडा चला है, ऐसी कंपनियों से अब तक 1.25 लाख करोड़ रुपए का कर्ज वापस लिया जा चुका है। यानी एक तरह से देखे तो 2016 में जो नया कानून बनाया, उसके बाद करीब करीब 3 लाख करोड़ रुपए का कर्ज इन करोड़पतियों ने, इनकी कंपनियों ने अपने बैंकों को
अपने देनदारों को चुकाने के लिए मजबूर होना पड़ा है और पैसे देने पड़े हैं और ये प्रक्रिया आज भी जारी है। साथियों, इसी तरह बैंकों को लूटकर जो भगोड़े हो जाते हैं उनके लिए भी सख्त कानून अपना काम कर रहा है। अब देश में ही नहीं, विदेशों में भी ऐसे अपराधियों की संपत्ति कुर्क हो रही है। ऐसे तमाम अपराधियों को दुनिया के किसी भी कोने में छुपने की जगह न मिले, इसके लिए ये सरकार प्रतिबद्ध है। साथियों, भ्रष्टाचार को भारत में न्यू नॉर्मल मान लिया गया था। भारत में ये तो चलता ही है, अरे इतना तो चलता ही है। अगर कोई सामने से आवाज उठाता था तो नियम की, कायदों की याद दिलाता था तो सामने से तुरंत जवाब मिलता था कि ये भारत है, यहां ऐसा ही चलता है। ऐसा क्यों चलना चाहिए, कब तक चलना चाहिए, स्थिति को वैसा ही क्यों रहना चाहिए, ऐसी स्थिति को बदलना क्यों नहीं चाहिए। साथियों, पिछले 4.5 साल में मैं ऐसी स्थिति को बदलने का प्रयास कर रहा हूं। देश को पीछे ले जाने वाली बंदिशों को तोड़ने का काम कर रहा हूं। कुछ लोग देश को भ्रमित करने में जुटे हुए हैं, लेकिन मुझे सत्य की शक्ति पर भरोसा है और सत्यनिष्ठ देशवासियों पर मेरा भरपूर भरोसा है। भाइयों और बहनों, आज भारत की विदेश नीति घरेलू मामलों, तुष्टिकरण के दबाव के तहत हम नहीं चल रहे हैं, बल्कि हमारी सारी नीतियां, सारी योजनाएं सर्वजन हिताय, सर्वजन सुखाय, राष्ट्र हित से ही तय होती है। हमें कहां जाना है, किस देश के साथ संबंध रखने हैं, वो दोनों देशों के आपसी हितों से तय होते हैं। यही कारण है कि भारत के पासपोर्ट की ताकत आज बढ़ी है। आज पूरी दुनिया में भारत की आवाज गंभीरता से सुनी जाती है। दुनिया की ताकतवर संस्थाओं में भारत को प्रतिनिधित्व मिल रहा है। भारत की चिंताओं के प्रति संवेदनशीलता के साथ विचार होता है और भारत के लिए विशेष प्रावधान किए जाते हैं। ओपेक जैसी संस्थाओं में प्रतिनिधित्व न होने के बावजूद भारत की बात वहां सुनी जाती है। साथियों, ये दुनिया में भारत के प्रति बड़े विश्वास और हमारे मजबूत संबंधों का ही परिणाम है कि भारत को धोखा देने वाले, हमारी व्यवस्थाओं से खेलने वालों को कानून के कटघरे में खड़ा किया जा रहा है, उनको भारत को सौंपा जा रहा है। साथियों, जब सार्वजनिक जीवन में शुचिता, पारदर्शिता हो और लोगों के लिए काम करने के प्रति कन्विक्शन हो, कमिटमेंट हो, तो बड़े और कड़े फैसले का लेने का हौसला अपने आप आ जाता है। हमारे देश में दशकों से जीएसटी की मांग थी। आज हम संतोष के साथ कह सकते हैं कि जीएसटी लागू होने के बाद बाजार की विसंगतियां दूर हो रही हैं और सिस्टम की कार्यक्षमता बढ़ रही है। अर्थव्यवस्था में पारदर्शिता की तरफ हम बढ़ रहे हैं। समाज के मेहनती और उद्यमी लोग जो बाजार से जुड़े हैं, उन्हें एक साफ सुथरी, सरल, इंस्पेक्टर राज से मुक्त व्यवस्था मिल रही है। पूरे भारत ने एक मन होकर इतने बड़े टैक्स रिफॉर्म को लागू करने के लिए प्रयास किया, हर किसी ने अपना योगदान दिया है। हमारे कारोबारियों और लोगों के इसी जज्बे का परिणाम है कि भारत
इतना बड़ा बदलाव करने में सफल हो सका। विकसित देशों में भी छोटे छोटे टैक्स रिफॉर्म लागू करना आसान नहीं होता है। जैसे मैंने पहले कहा, जीएसटी लागू से पहले रजिस्टर्ड इंटरप्राइज की संख्या मात्र 66 लाख थी, जो अब बढ़कर 1,20,00,000 हो गई है। शुरुआती दिनों में जीएसटी अलग अलग राज्यों में वैट और एक्साइज और सेल टैक्स जो भी कानून थे, जो व्यवस्था थी, उसकी छाया में आगे बढ़ रहा था। जैसे जैसे विचार विमर्श हुआ, स्टेक होल्डर से बातें हुई, राज्य सरकारों से बात हुई, इकोनॉमिस्ट से बात हुई, टैक्स प्रैक्टिशनरों से बात हुई, धीरे धीरे इसमें बदलाव आते रहे। साथियों, आज जीएसटी का सिस्टम काफी हद तक स्थापित हो गया है और हम अभी भी आवश्यकता के अनुसार, जन सामान्य की अनुकूलता के हिसाब से उसको ढालने के लिए प्रतिबद्ध है। आज हम उस स्थिति की तरफ पहुंच रहे हैं और मैं ये बहुत महत्वपूर्ण बात भी आपको बताना चाहता हूं, आज हम उस स्थिति की तरफ पहुंच रहे हैं जहां 99% चीजें, 99% चीजें 18% या उससे कम टैक्स के दायरे में लाई जा सकती है और हम उस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। उसके बाद जो 0.5% लग्जरी आइटम्स होंगे, वो ही शायद 18% के बाहर रह जाएंगे, जिसमें कोई हवाई जहाज खरीद करके लाता है, कोई बहुत बड़ी महंगी गाड़ियां लाता है, शराब है, सिगरेट है, ऐसी कुछ चीजें, मुश्किल से 1% भी नहीं। हमारी यह मत है कि जीएसटी को जितना सरल और सुविधाजनक किया जा सकता है उसे किया जाना चाहिए। और यह स्पष्ट है, और मैं तो अभी जो जीएसटी काउंसिल की मीटिंग होगी उसके लिए भी मैंने अपने सुझाव दे दिए हैं, क्योंकि वो सभी राज्य मिलकर के तय करते हैं। 99% चीजें 18% से नीचे हो जाएगी, 0.5% या 1% हवाई जहाज हो, बड़ी गाड़ी हो, शराब हो, सिगरेट हो, ऐसी चीजों को छोड़कर सामान्य मानवी से जुड़ी हुई सारी चीजें 99% 18% या उससे नीचे हो जाएगी। और ये काम हम लगातार करते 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 अभी इस लक्ष्य को पार करने के लिए और दिशा में पहुंच रहे हैं। साथियों, मेरा और मेरी सरकार की सोच और विजन स्पष्ट है। दुनिया का सबसे बड़ी युवादी आबादी वाला देश ये छोटे सपने नहीं देख सकता। अब सपने, आकांक्षाएं और लक्ष्य तो ऊंचे ही होने चाहिए। हम बड़े लक्ष्य की तरफ ईमानदारी से प्रयास करेंगे तो उसे प्राप्त भी करेंगे, लेकिन लक्ष्य ही छोटा रखोगे तो सफलता भी छोटी ही नजर आएगी। साथियों, सरकार का पूरा सिस्टम, पूरी मशीनरी 70 वर्ष के सतत विकास से बनी है। 4-4.5 वर्ष पहले भी यही सिस्टम था, यही मशीनरी थी, लेकिन आज काम करने की स्पीड और स्केल दोनों कई गुना बढ़ गए हैं। आज अनेक लक्ष्य ऐसे हैं जिनकी तरफ हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। सबके पास अपना घर हो, हर घर में 24 घंटे रोशनी हो, साफ पानी और साफ ईंधन सबको सुलभ हो, इन लक्ष्यों के बहुत नजदीक आज भारत पहुंच रहा है। बच्चों को पढ़ाई, युवा को कमाई, बुजुर्गों को दवाई, किसान को सिंचाई और जन जन की सुनवाई, इन लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए एक एक पल हमारा समर्पित है। साथियों, एक नया विश्वास लिए न्यू इंडिया विश्व पटल पर अपनी भूमिका तय कर रहा है। नए ग्लोबल ऑर्डर में अपने रोल को रीडिफाइन कर रहा है।
आने वाले दो दिनों में इस रोल पर देश विदेश से जुटे मेहमान यहां गंभीर चर्चा करेंगे। इसके लिए मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। नई ऊर्जा पर सवार न्यू इंडिया के बारे में बताने का आपने अवसर दिया, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। और मुझे विश्वास है कि जिस सपने को लेकर के पत्रकारिता से जुड़े हुए कुछ नौजवानों ने रिपब्लिक टीवी का प्रयोग किया है और अब तो हिंदी में भी जा रहे हैं, देश की अन्य भाषाओं में भी जाने के लिए वो सोचेंगे, लेकिन विश्व में भी अपनी जगह बनाने का सपना देख करके चलेंगे, इसी शुभकामना के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, Mr. Prime Minister, sir, for your invigorating address. Your words will resound with us for some time to come and continue to inspire India to surge ahead. Thank you, sir, for spending time with us and kickstarting Republic Summit. Ladies and gentlemen, kindly remain in your places until the Prime Minister has left the hall.